नमस्कार दोस्तों, सरकारी एग्ज़ाम में आपका स्वागत है। दोस्तों कि जैसा कि रेलवे ग्रुप डी की डेट आ गई है, 17 तारीख से आपके एग्ज़ाम शुरू हो रहे हैं, तो आप लोगों की तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। लेकिन जो साइंस का टॉपिक है, लगभग ज़्यादातर लोग उसको समझ नहीं पाते हैं, उसको कर नहीं पाते हैं। तो मैं आपके लिए आज साइंस के कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लाया हूँ। लगभग 5-6 वीडियोज़ में मैं आपके लिए एक साइंस के कुछ इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन हैं, बायो के हैं, फिज़िक्स के हैं, केमिस्ट्री के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं, वो आपको मैं प्रोवाइड कराऊँगा। लेकिन उससे पहले आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके बाद उसको लाइक करें, शेयर करें तथा बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर दें, क्योंकि जितने भी वीडियो मैं अपलोड करूँगा आप तक उसकी नोटिफिकेशन आसानी से पहुँच जाए। तो दोस्तों, जो भी साइंस के वीडियोज़ रहेंगे मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। उसके बाद जो करंट अफेयर के वीडियो हैं पिछले 6 महीने के या जनवरी से लेकर अभी तक के, क्योंकि करंट का पोर्शन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। पिछली बार जो लोको पायलट का एग्ज़ाम हुआ उसमें 6 से 10 क्वेश्चन तक करंट अफेयर के देखे गए थे। तो दोस्तों, करंट अफेयर भी इंपॉर्टेंट पोर्शन है, तो आपको मैं करंट अफेयर की भी वीडियो दूंगा। लेकिन आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा, क्योंकि आपको जितने भी वीडियोज़ हैं वो मेरे चैनल पर ही अच्छे से मिलेंगे। चलिए दोस्तों, देखते हैं साइंस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये क्या कहते हैं, इनको देखते हैं। सबसे पहले जो सबसे पहला क्वेश्चन है कि प्रकाश वर्ष मात्रक है, तो प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? तो प्रकाश वर्ष मात्रक है वो है दूरी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है। बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन पूछा गया है। एक प्रकाश वर्ष क्या होता है? 9.46 गुणे 10 की घात 12 किलोमीटर। अगर हम लोग इसको मीटर में पूछ देते हैं कि इसको मीटर में कितना होगा, तो 9.46 गुणे 10 की घात 15 मीटर। 1 किलोमीटर इक्वल 1000 मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पारसेक बराबर क्या होता है? एक पारसेक बराबर होता है 3 × 10 की घात 16 मीटर या फिर 3.26 प्रकाश वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लैंप की बत्ती में तेल किसकी उन्नयन ऊपर चढ़ता है? तो किस कारण ये ऊपर चढ़ता है? ये चढ़ता है पृष्ठ तनाव के कारण। नेक्स्ट है, समुद्र तट पर वायुमंडलीय दाब होता है, तो होता है समुद्र तट पर वायुमंडलीय दाब होता है एक बार होता है। समुद्र तट पर वायुमंडलीय दाब जो होता है वो होता है एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक जूल बराबर होता है 10 की घात 7 अर्ग। एक जूल बराबर 10 की घात 7 अर्ग। नेक्स्ट है, एक न्यूटन बराबर क्या होता है? एक न्यूटन बराबर होता है 10 की घात 5 डाइन। एक न्यूटन बराबर 10 की घात 5 डाइन। न्यूटन के प्रथम नियम को कहते हैं, तो ये क्वेश्चन बहुत अधिक बार आया है कि न्यूटन के प्रथम नियम को क्या कहा जाता है? तो न्यूटन के प्रथम नियम को कहते हैं गैलीलियो का नियम या फिर जड़त्व का नियम। नेक्स्ट है, न्यूटन के प्रथम नियम से परिभाषा मिलती है, तो किसकी परिभाषा मिलती है? तो न्यूटन के प्रथम नियम से परिभाषा मिलती है, ये बल की परिभाषा मिलती है। ये क्वेश्चन अभी लोको पायलट के एग्जाम में पूछा गया था। नेक्स्ट है कि एक अश्व शक्ति बराबर होता है 746 वाट। सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिल्कुल ये क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो एक अश्व शक्ति बराबर होता है 746 वाट। नेक्स्ट है, चंद्रमा पर सर्वप्रथम कदम रखने वाला व्यक्ति कौन था? तो उसका जवाब होगा नील आर्मस्ट्रॉन्ग। चंद्रमा पर सर्वप्रथम कदम रखने वाला व्यक्ति नील आर्मस्ट्रॉन्ग। चंद्रमा पर पहुंचने वाला अंतरिक्ष यान था ल्यूनिक सेकेंड। चंद्रमा पर पहुंचने वाला अंतरिक्ष यान था ल्यूनिक सेकेंड। ये क्वेश्चन एनटीपीसी एग्जाम 2016 में जो हुआ था उसमें पूछा गया था। चंद्रमा पर पहुंचने वाला प्रथम अंतरिक्ष यान कौन था? ल्यूनिक सेकेंड। नेक्स्ट है, किसी वस्तु का भार भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर ले जाने पर उसका भार बढ़ता है। नेक्स्ट है, वर्षा की बूंदें गोल होती हैं पृष्ठ तनाव के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाभिकीय त्रिज्या का मात्रक जो है वो फर्मी है। नाभिकीय त्रिज्या का मात्रक फर्मी। नेक्स्ट है, समुद्री दूरी मापने का मात्रक है नॉटिकल मील। समुद्री दूरी मापने का मात्रक है नॉटिकल मील। समुद्री जहाज की गति का मात्रक है, तो समुद्री जहाज की जो गति का मात्रक होता है वो होता है नॉट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वायुमंडल में ओजोन वायुमंडल में परावैंगनी किरणों का अवशोषण करती है, तो करती है ओजोन परत। वायुमंडल में परावैंगनी किरणों का जो अवशोषण करती है वो करती है ओजोन परत। पनडुब्बी के अंदर से बाहर की वस्तुएं देखने के लिए प्रयोग करते हैं पेरिस्कोप का। जो नेवी वगैरह में पनडुब्बियां होती हैं तो उससे वो लोग बाहर देखते हैं, वो उसका यूज़ करते हैं, पेरिस्कोप का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है, श्यानता गुणांक का मात्रक क्या है? पॉइज। श्यानता गुणांक का मात्रक है पॉइज। गैसों की श्यानता जो होती है वो ताप बढ़ाने पर बढ़ती है। अगर ताप बढ़ाएंगे तो गैसों की श्यानता भी बढ़ती जाएगी। नेक्स्ट है, एक पिकोग्राम बराबर होता है 10 की घात -12 ग्राम। एक पिकोग्राम बराबर 10 की घात -12 ग्राम। जब लिफ्ट स्वतंत्र रूप से नीचे गिरे तो उसमें खड़े व्यक्ति का भार हो जाता है 0। अगर लिफ्ट नीचे तेजी से गिर रही है तो उसका भार होगा 0, जो भी उस व्यक्ति उसमें खड़ा होगा। नेक्स्ट है, किसी पिंड का भार अधिकतम होता है। किसी पिंड का भार अधिकतम कहाँ पर होगा? ध्रुवों पर होगा। किसी पिंड का भार अधिकतम होता है ध्रुवों पर। किसी पृथ्वी के केंद्र पर किसी पिंड का भार होता है 0। पृथ्वी के केंद्र पर किसी पिंड का भार होता है 0। मानव पृथ्वी का औसत घनत्व कितना होता है? 5.5 घन सेंटीमीटर। 5.5 घन सेंटीमीटर औसत घनत्व है पृथ्वी का। मानव निर्मित उपग्रह स्थापित किए जाते हैं बाह्य मंडल में स्थापित किए जाते हैं, इसको बोलते हैं थर्मोस्फियर। द्रव्यमान अदिश राशि है, किंतु भार क्या है? भार एक सदिश राशि है।
बर्नौली का सिद्धांत आधारित है। बर्नौली का सिद्धांत जो है ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित है। बर्नौली का सिद्धांत ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित है। शुद्ध सोना प्राइमरी गोल्ड होता है 24 कैरेट का। शुद्ध सोना प्राइमरी गोल्ड होता है 24 कैरेट का, ये तो सभी को लगभग पता ही होगा। हृदय स्पंदन को सामंजित किया जाता है, ये किया जाता है पेसमेकर के द्वारा। नेक्स्ट है, बादल के छोटे छोटे कण आकाश में तैरते हैं, किसके कारण तैरते हैं? हवा की श्यानता और कम घनत्व के कारण तैरते हैं। कृत्रिम वर्षा कराने के लिए प्रयोग किया जाता है सिल्वर आयोडाइड का प्रयोग कराया जाता है। कृत्रिम वर्षा जो कराई जाती है उसमें सिल्वर आयोडाइड का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, रॉकेट कार्य करता है संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर। रॉकेट कार्य करता है संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर। नेक्स्ट है, सापेक्षता का सिद्धांत दिया था। सापेक्षता का सिद्धांत दिया था आइंस्टीन ने। सापेक्षता का सिद्धांत किसने दिया था? वो दिया था आइंस्टीन ने। नेक्स्ट आते हैं, वायु में सर्वाधिक मात्रा होती है, तो वायु में सर्वाधिक मात्रा होती है नाइट्रोजन की। वायु में सर्वाधिक मात्रा पाई जाती है नाइट्रोजन की, पाई जाती है 78% पाई जाती है। -40 डिग्री तथा -40 डिग्री फ़ारेनहाइट प्रदर्शित करता है एक ही ताप को। नेक्स्ट है, समुद्री जहाज की गति का जो मात्रक है वो नॉट होता है, तो पता ही है आपको। यूरेका संबंधित है आर्किमिडीज के सिद्धांत से। यूरेका जो है वो आर्किमिडीज के सिद्धांत से संबंधित है। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स का मुख्यालय स्थित है कोडाईनल, तमिलनाडु में। हैली पुच्छल तारा दिखाई देता है 76 वर्ष के बाद। हैली पुच्छल तारा दिखाई देता है 76 वर्ष के बाद। जो अगला दिखाई देगा वो दिखाई देगा 2062 ईस्वी में। ये दिखाई देगा 2062 में। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है 28 फरवरी को। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाते हैं 28 फरवरी को। डॉक्टर सीवी रमन को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया वर्ष 1930 में। डॉक्टर सीवी रमन को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था 1930 को। न्यूटन के द्वितीय नियम से प्राप्त होता है बल का व्यंजक। ये भी क्वेश्चन आया था आरआरबी लोको पायलट के एग्जाम में। न्यूटन के दूसरे नियम से प्राप्त होता है बल का व्यंजक। हाइड्रोलिक ब्रेक आधारित है पास्कल के नियम पर। हाइड्रोलिक ब्रेक जो होती है वो पास्कल के नियम पर आधारित है। भूकंप की तीव्रता मापी जाती है रिएक्टर स्केल पर। भूकंप की तीव्रता रिएक्टर स्केल पर मापी जाती है। किसी नली में द्रव के प्रवाह की दर मापते हैं वेंट्रोमीटर द्वारा। किसी नली में द्रव के प्रवाह की दर मापते हैं वेंट्रोमीटर द्वारा। समुद्र की गहराई मापने का मात्रक क्या है? समुद्र की गहराई मापने का मात्रक है फैदम। समुद्र की गहराई मापने का मात्रक है फैदम। दाब का मात्रक क्या है? पास्कल। दाब का मात्रक है पास्कल। द्रव का प्रवाह मापने का मात्रक क्या है? क्यूसेक। आपने देखा भी होगा कि जब बाढ़ वगैरह आती तो कहते हैं कितने क्यूसेक पानी छोड़ा गया, तो द्रव का प्रवाह मापने का मात्रक है क्यूसेक। 0 डिग्री से 4 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म करने पर पानी क्या होता है? सिकुड़ता है। पानी का अधिकतम घनत्व होता है 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर। बैरोमीटर का पाठ्यांक एकाएक नीचे गिरने का संकेत मिलता है आंधी तूफान आने का। आंधी तूफान जब आती है तो बैरोमीटर का जो पाठ्यांक होता है वो एकाएक नीचे गिरने लगता है। बैरोमीटर का पाठ्यांक धीरे धीरे नीचे गिरने का संकेत मिलता है तो वर्षा होती है। जब बैरोमीटर का पाठ्यांक धीरे धीरे नीचे गिरता है तो वर्षा होने का संकेत मिलता है। बैरोमीटर का पाठ्यांक धीरे धीरे ऊपर चढ़ता है तो क्या होता है? दिन साफ रहने का संकेत मिलता है। तो दोस्तों ये कुछ क्वेश्चन थे इंपॉर्टेंट जो मैंने आपको यहाँ पर प्रोवाइड कराए हैं। इन क्वेश्चन को आप पढ़ेंगे तो बहुत ही आपके जो अच्छे नंबर आ सकते हैं। और भी जो वीडियो में 6 से 7 वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा साइंस के, अगर आप उन सभी वीडियोस को देख लेते हैं तो साइंस में आपको कहीं भी दिक्कत होने वाली नहीं है। जितने भी साइंस के क्वेश्चन आएंगे आप उनको 100% करके आएंगे। तो दोस्तों आप मेरे चैनल से ज़रूर जुड़ें। दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, तब बेल आइकन को जरूर दबा दें जिससे सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। नमस्कार दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।